इस मकान में आवाजें गूंजती हैं सन्नाटे की तरह। कमरे इतने हैं कि आपस में ही पड़ोसी बन गए। उस घर में इतवार की शाम को चाय की चुस्की के साथ पापा बेड पर, हम जमीन पे चौकड़ी जमाए टीवी के शोर में गुम हो जाते थे। इस मकान के बाग बगीचों में हरियाली कुछ यूं उफान पर है कि माली काका की कैंची ही बिगड़ी क्यारियां सवार पाती है। उस घर में बगीचे की नींव बोई थी माँ ने अपने हाथों से पहले गमले में। इस मकान में जगह इतनी है कि कमी नहीं होती खुली सांसें भरने में। उस घर की छत की सरसराती हवाओं में बिना बिजली की रातें काट दिया करते थे ठिठोलियों को। इस मकान में एक कोना है जहां माँ अपनी बड़ी सी रसोई फैलाए अपना दिन समेटती है। उस घर में अगले कमरे से आती रेडियो की आवाज के साथ छौंक लगाती कड़छी भी कभी कभी सुर मिला लेती थी। इस मकान में दीवारें ही दीवारें हैं कि अपना ही प्रतिबिंब प्रतिद्वंदी की तरह छुपकर गले की घुटन बन चुका है। उस घर की खिड़की का टूटा कांच भी मेरे अक्स को खुद में संभाल लेता था। इस घर के फर्श की चिकनाहट से फिसलकर रोजमर्रा की खिट पिट भी खानों में जहर उगलने लगी है। उस घर के उखड़े फर्श से छिलते थे घुटने तो प्यार से मरहम भी लग जाता था। इस मकान में कमरे इतने हैं कि दरवाजों के पीछे छुप जाते हैं सारे लोग, सब दर्द, सारी इच्छाएं, चीखें, द्वेष, हताशा, जिंदगी। उस घर में मुंह बनाकर, रूठ कर, पर थक हार कर सब एक ही थाली से निवाले बांटते थे रात के खाने पर। ये मकान किराए का है, अपना नहीं होगा कभी। उस घर में प्यार सींच कर ईंटों के साथ यादें भी मिल गई थी और अपना चुके थे हम दोनों एक दूसरे को ही। सफर की थकान में सीढ़ियां चढ़कर जब उस घर को मैं प्यार से अपनी बाहों में भरती थी, इस मकान में मंजिलें ना होने पर वो प्यार भरी टीस की कमी सी खलती है। गली में दूर से इतराता था नई नवेली सुहागन की तरह दिवाली की जगमगाहट में मेरा घर। रोशन तो ये मकान भी है, लेकिन इस बार ये सुहागन वो है जिसकी आत्मा अस्थियां बन चुकी है। शायद ये अस्थियां एक दिन मिट्टी में मिलकर उपजाएं एक नन्हा सा पौधा मेरे बगीचे में, जिसकी जड़ें मेरे मकान की नींव से लिपट जाएं और दिन दिन वो पेड़ बढ़ता जाए, कलियां फूटे, फूल मुस्कुराए। फिर क्या पता ये मकान भी मेरा घर बन जाए।